हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपके लिए कुछ स्पेशल लाई हूँ। देखो दोस्तों, कितना आसान हो गया है। फटाक से टाइप करना, फटाक से प्रिंट निकल जाना। और गूगल ने तो और भी आसान कर दिया है, बस बोलो और टाइप हो जाता है। पर मेरे हिसाब से तो ये सोचना है कि हमें टाइपिंग तो आनी ही चाहिए। पहले के ज़माने में टाइपराइटर से टाइप करना कितना मुश्किल होता था। जितनी ज़ोर से टाइपराइटर की की को प्रेस करते थे उतना ही अच्छा प्रिंट आता था, और बिल्कुल हल्के से करते थे तो बहुत लाइट प्रिंट आता था। तो दोस्तों, आप समझ ही गए होंगे, आज हम बात करने वाले हैं टाइपराइटर की, एक यूनिक और एंटीक टाइपराइटर की, जो मेरे परदादा जी ने खरीदा था। तो दोस्तों देखिए, यह है अमेरिका की फेमस कंपनी अंडरवुड का टाइपराइटर। सन 1874 में अंडरवुड रेमिंगटन के लिए रिबन और कार्बन पेपर बनाता था। फिर रेमिंगटन जो है उसने अपने लिए खुद के रिबन और कार्बन पेपर बनाना स्टार्ट कर दिया। फिर अंडरवुड को तो आया गुस्सा, तो वो रिबन और कार्बन पेपर बना रहे, तो अंडरवुड ने भी उनको देखकर टाइपराइटर बनाने लग गए। अंडरवुड ने सोचा कि हम क्यों पीछे रहे। अंडरवुड के मालिक का नाम जॉन थॉमस अंडरवुड है। दोस्तों देखिए, इस टाइपराइटर से जुड़े हम आपको कुछ पुराने फोटोग्राफ दिखा रहे हैं। दोस्तों, आप ये जो टाइपराइटर देख रहे हैं, ये बहुत रेयर और एंटीक टाइपराइटर है। इस तरह के टाइपराइटर दुनिया में बस कुछ ही पीस बचे हुए हैं। 1896 और 90s के बीच में अंडरवुड ने दो टाइपराइटर के मॉडल बनाए, अंडरवुड 1 और अंडरवुड 2। दोस्तों, आप ये जो टाइपराइटर देख रहे हैं, ये अंडरवुड 5 है। ये टाइपराइटर 19 और 1920 के बीच में बने हैं, और दुनिया में ये टाइपराइटर 2 मिलियन से भी ज़्यादा सेल हुए हैं। दूसरी कंपनी का मिलाकर सिर्फ 50% सेल होता था, और ये खुद में ही 50% सेल होता था पूरी दुनिया में। अंडरवुड ने दुनिया का सबसे बड़ा टाइपराइटर बनाया था, जो अमेरिका न्यू जर्सी में रखा गया था लोगों के देखने के लिए, और काफ़ी सारे लोग उसे देखने भी आते थे। और वर्ल्ड वॉर 2 के दौरान लोहे की कमी पड़ गई थी, मेटल की कमी पड़ गई थी, तो अंडरवुड ने अपने टाइपराइटर पिघाल के गन्स और वेपन्स बनाने के लिए दिए, और अंडरवुड ने खुद ने भी वेपन बनाए, जिसका नाम है M1 कार्बाइन। तो हम एंटीक आइटम पे भी एक सीरीज़ बना रहे हैं, और आप मुझे ये कमेंट करके ये भी बताना कि आपके पास भी कुछ ऐसी एंटीक चीज़ें हैं क्या। तो अगर आपको ये टाइपराइटर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।